नमस्कार दोस्तों। यदि किसी को लगातार छींक आ रही है, लगातार छींक आ रही है, छोटा बच्चा हो या बड़ा हो, कोई भी लगातार छींक उसे आ रही है, उसके लिए होम्योपैथी में वेरी इफेक्टिव मेडिसिन है एरेलिया रेसिमोसा। एरेलिया रेसिमोसा की 6 पावर ले लें, 2 बूंद सुबह, 2 बूंद दोपहर, 2 बूंद शाम, लगातार आप लेंगे तो आपको जो लगातार आने वाली जो छींक है वो ख़त्म हो सकती है, हमेशा के लिए ख़त्म हो सकती है। नमस्कार दोस्तों।